आपको थोड़ा सा नीचे जाने के बाद यहाँ पर साउंड नोटिफिकेशन, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर 4 इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको रिंगटोन एंड साउंड पर क्लिक करना है। रिंगटोन साउंड एंड क्लिक पर कर दीजिएगा तो यहाँ पर पहले नंबर क्लिक करना है। ये है बात कॉलिंग, तो यहाँ पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर क्लिक कर देने के बाद आपको नीचे जाना है। यहाँ पर प्लस एडिट रिंगटोन लिखा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर मेरे में 3 साउंड है, तो यहाँ पर इसमें से चॉइस कर लेना है आप जो भी लगाना चाहेंगे। तो मुझे ये लगाना है, इसको लगाना है। देखिए बजा कर सुना दे रहे हैं कैसा लगाए हैं, यही लगाना है आपको। इस पर क्लिक करके बजा दे रहे हैं। यहाँ पर नहीं बजेगा, आपको मिनट में बजा दे रहे हैं। अगर आपको मैसेज नोटिफिकेशन बदलना होगा तो मैसेज नोटिफिकेशन भी बदल सकते हैं। मैसेज के भी रिंगटोन बदल सकते हैं। देखिए साउंड मेरा कम है, साउंड कर लीजिए फुल। नोटिफिकेशन मेरा कम है, और बजाएंगे तो बजेगा। देखिए यहाँ पर आपको टिपना है और यहाँ देखिए तो मुझे यही लगाना है, इसीलिए मैं वही लगा दे रहा हूँ। उसके बाद आपको पीछे जाना है और इसमें आपको बदलना होगा। तो ये भी बदल सकते हैं नोटिफिकेशन के, ये भी हो गया। ऐसे ऐसे आप लोगों को कर देना है। ये सब कर देंगे उसके बाद आपका काम हो जाएगा। कोई भी कॉल करेगा तो बजने लगेगा। चलिए आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कृपया मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। आप लोगों पर विश्वास है मुझे।